औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद इमरान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल यंग एजुकेशन सिस्टम। आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस की टैपिंग टेस्ट के हवाले से कि किस सॉफ्टवेयर के ऊपर टैपिंग टेस्ट लिया जाता है और किस पोस्ट का टैपिंग टेस्ट होता है, किस पोस्ट का टैपिंग टेस्ट नहीं होता। मतलब यानी कि एलडीसी का क्या टैपिंग टेस्ट होता है, क्या यूडीसी का टैपिंग टेस्ट होता है, क्या असिस्टेंट का टैपिंग टेस्ट होता है या नहीं होता। क्योंकि काफ़ी भाइयों ने मेरे से पूछा हुआ था कि सारा यूडीसी का एलडीसी का टैपिंग टेस्ट होता है या नहीं होता। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लीट इसकी डिटेल बताऊंगा कि किस सॉफ्टवेयर पे होता है और किस जॉब का यानी किस पोस्ट का टैपिंग टेस्ट होता है। तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस करना नहीं भूलना। और अपनी राय कोई देना चाहते हैं तो वो भी कमेंट सेक्शन में जाके अपनी राय दे सकते हैं। और इस वीडियो को अगर आपको अच्छी लग जाए तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना नहीं भूलना। तो आइए मैं आपको बताता हूँ कि किस पोस्ट का टैपिंग टेस्ट होता है। आपने जब अप्लाई किया था तो उसके ऊपर लिखा हुआ था कि एलडीसी की टैपिंग स्पीड होनी चाहिए 30 मिनट पर यानी कि 30 वर्ड पर मिनट। तो इससे ये साबित हुआ कि आपका एलडीसी का टैपिंग टेस्ट होता है। अब यहाँ पे बात ये आती है कि हाँ वो तो हमने भी पढ़ा था तो हो सकता है ये ना हो। आप किस तरह कह सकते हैं? मैं इस तरह कह सकता हूँ क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 2020 में मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस का टेस्ट पास किया था एलडीसी पोस्ट का। उसके बाद मेरा इंटरव्यू के लिए भी मैसेज आ गया था, मैंने इंटरव्यू दिया, उसमें टैपिंग टेस्ट भी दिया था और उसमें अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर भी हुआ था। तो उसी दिन अब टेस्ट में बंदे कौन कौन अपेयर होते हैं, ये तो टेस्ट जिस तरह अभी हुआ है ना मिलिट्री इंजीनियरिंग का, एक ही दिन में असिस्टेंट के भी टेस्ट हो रहे थे, यूडीसी का भी टेस्ट हो रहा था और एलडीसी का भी टेस्ट हो रहा था। इसी तरह इंटरव्यू में भी लाहौर के अंदर इंटरव्यू होता है, इंटरव्यू में भी असिस्टेंट के भी लोग आए होते हैं, यूडीसी के भी आए होते हैं, एलडीसी के भी आए होते हैं। ये 2-3 दिन चलता है टेस्ट इंटरव्यू जो होता है। ये सब आए होते हैं। पहले जो होता है असिस्टेंट का इंटरव्यू होता है, उसके बाद यूडीसी का इंटरव्यू होता है और उसके बाद एलडीसी का होता है। पहले लाहौर वालों का होता है फिर दूसरे शहरों का होता है, यानी कि पहले वो अपने करीबी लोगों को निकालते हैं, इस तरह होता है। अब जो होता है ना एलडीसी का, एलडीसी की टैपिंग होती है वो, उसके बाद उनका इंटरव्यू होता है सिंपल। इंटरव्यू के बारे में अगर आपने पढ़ना है तो वो मैंने वीडियो जो है चैनल के अंदर दी हुई है, आप वहाँ पे जाके MES इंटरव्यू मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो मैंने सारे बता देंगे किस तरह करने हैं, वहाँ से आप देख सकते हैं। उसके बाद जो है यूडीसी का है तो यूडीसी का भी सिंपल इंटरव्यू होता है, उसकी टैपिंग नहीं होती। एलडीसी की टैपिंग होती है, यूडीसी की टैपिंग नहीं होती। उसके बाद आता है असिस्टेंट, तो असिस्टेंट की भी टैपिंग नहीं होती, उसकी भी सिर्फ और सिर्फ इंटरव्यू होता है। अब बात आती है कि ये जो टैपिंग होती है एलडीसी की, ये किस सॉफ्टवेयर पे होती है। तो आपके पास टैपिंग मास्टर होगा, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो जो मिलिट्री इंजीनियरिंग वाले हैं ना वो आपको देंगे एक पेज, उसके ऊपर एक लेटर टाइप किया हुआ होगा, लेटर जिस यानी कि उसमें आपने तमाम अलाइनमेंट भी करनी है, लेफ्ट साइड, राइट साइड, सेंटर, मुकम्मल यानी कि लेटर लिखना होता है। लेटर बना होता है उसको आपने MS वर्ड के ऊपर टाइप करना होता है। वो कहते हैं ये लेटर बना के दो, जो हमने दिया ना ये 5 मिनट के अंदर ये लिख के दिखाओ। मैं गया था सुबह 8 बजे, मेरा 8 बजे टाइम था, सुबह 8 बजे गया था, मेरी बारी कब आई थी, रात को 9 बजे। तो जब उन्होंने देखा टाइम कम हो गया है तो पहले 7 मिनट होता है टैपिंग टेस्ट, तो वक्त के लिहाज से वो उधर टाइम भी कम कर देते हैं टैपिंग हमारे लिए। हमें क्या कहा था कि वो कहते हैं 5 मिनट के अंदर ये 2 या 3 लाइनें लिख के दिखाओ, मुकम्मल यानी ये बना के दो, ये वाली चीज़ें नहीं लिखनी। तो इस तरह के होते हैं, वो लेटर देते हैं वो प्रिंटेड हार्ड कॉपी में, वो कहते हैं ये MS वर्ड के ऊपर लिख के दिखाओ। उसके अंदर मुकम्मल कीज़ यूज़ होती है, मुकम्मल करेक्टर यूज़ होते हैं, यानी सेमीकोलन, सवालिया निशान, ये सारी चीज़ें इस्तेमाल होती हैं। तो आपने टैपिंग पे फोकस करना है। मेरे साथ एक लड़का गया था यहाँ गुलकश से, मुल्तान से, उसने 1 मिनट के अंदर वो सारा काम कर लिया। तो उसकी उसी वक्त उन्होंने ओके करके उसका लेटर कहा था बेटा कांग्रेचुलेशन, उसी वक्त यानी कि उसकी माशाल्लाह मेरा दोस्त था उसकी जॉब हो गई है। तो आपने टैपिंग पे फोकस करना है। एलडीसी की टैपिंग होती है, यूडीसी की टैपिंग नहीं होती और असिस्टेंट की भी टैपिंग नहीं होती। आपने अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जो है वो साथ लेके जाने हैं।
तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको सारे जो आपके सवालात थे वो क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी कोई रहता है तो कमेंट में जाके पूछ ले, मैं आपको इंशाल्लाह उनके जवाब जो है वो साथ दे दूंगा। और मैं एक बार फिर कहता हूँ कि अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपके सामने ही है मेरी 150 वीडियो होने वाली है और 2 साल पूरे हो चुके हैं मुझे चैनल बनाए हुए। अभी तक अब व्यूज़ क्या है 700 क्लियर हो जाते हैं, अब हो जा रहे हैं, और लाइक जो है वो कोई 10-15। तो प्लीज़ लाइक भी क्या करें वीडियो को, सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। अब सब्सक्राइब, मेरा चैनल अभी तक मोनेटाइज नहीं हो, तो आप लोगों ने, जब मैं आपको अच्छी अच्छी चीज़ें दे रहा हूँ, आपकी हेल्प कर रहा हूँ, तो आप भी तो प्लीज़ मेरी हेल्प करें ना, सब्सक्राइब लाजमी करें, तो ताकि मेरा चैनल जो है वो मोनेटाइज हो जाए। तो मुझे उम्मीद है आप सब जो है मेरा जो बात है इस पर अमल करेंगे और इसका सब्सक्राइब लाजमी कर देंगे। अल्लाह हाफिज़।